स्पेस हमें देखने में बहुत ब्लैक और खामोश नज़र आती है, लेकिन असल में ऐसा कुछ भी नहीं है। नासा ने हमारी स्पेस में कुछ ऐसी आवाज़ों को रिकॉर्ड किया है जिनको सुनकर सब हैरान हो गए। ये बात तो आप जानते हैं कि नासा स्पेस में अब तक बहुत से प्रोग्राम भेज चुका है। इन तमाम प्रोग्राम की बात मैं नहीं करूँगा, मैं बात करूँगा ऐसी मशीन की जो कई साल से स्पेस में मौजूद है और नासा को स्पेस में होने वाली तब्दीली के बारे में मालूमात देती रहती है। लेकिन ये मशीन हमारी ज़मीन से बहुत दूर है, इतनी दूर है कि इस मशीन को हमारे ज़मीन पर वापस आने के लिए कई साल लग जाएंगे। 2007 में इसी मशीन ने नासा को एक आवाज़ रिकॉर्ड करके दी। ये आवाज़ ऐसी आवाज़ थी जिसको समझना इतना आसान नहीं था। आप भी इस आवाज़ को सुनिए। बहुत से लोगों का इस आवाज़ के बारे में कहना था कि यह आवाज़ एलियन के जहाज़ की है, और किसी का ये कहना था कि हमारी स्पेस में हो सकता है कि कहीं दूर कोई एनर्जी वाली चीज़ मौजूद हो, ये आवाज़ वहाँ से आई है। लेकिन साथ ही साथ ये भी मैं आपको बता दूं कि नासा को ऐसी आवाज़ें बहुत दफ़ा स्पेस से सुनने को मिली हैं, लेकिन अब तक कोई भी इन आवाज़ों का मतलब नहीं समझ सका है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि जो मशीन हमें स्पेस के बारे में मालूमात दे रही है, या जो मशीन हमें स्पेस की आवाज़ें रिकॉर्ड करके ज़मीन पर भेज रही है, हम उसको बहुत जल्द खोने वाले हैं। नासा का कहना यह है कि यह मशीन ज़्यादा से ज़्यादा 1 से 2 साल हमारे साथ राब्ते में रहेगा। उसके बाद इस मशीन की सिर्फ तस्वीरें और इमेज ही हमारे पास होंगी।